नग लगाए दोस्तों, देख सकते हैं शानदार जवारी पीस है। चुप गए दोस्तों, चुप गया। मिस हो गया दोस्तों, सारा मारने के लिए काढ़ा था मैं। मुंह में लेके तुक्के छोड़ी दोस्तों। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू। आज का ये सफ़र इधर ही ख़त्म करते हैं। बोलो तो टाइम हो चुका है, अभी 6 बज गए दोस्तों। जाने के लिए अभी 40 किलोमीटर होता है, उसके लिए अभी निकलते हैं। थैंक यू। वीडियो पे बने रहिए, सब्सक्राइब करके जाइए। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं बिलाल भाई फिशिंग। ये देख सकते हैं स्पॉट दोस्तों, एकदम शानदार स्पॉट है दोस्तों। ये देख सकते हैं इधर हमारे जाहिद भाई खेल रहे हैं, उनको अभी भी लगा एक, दिखाएंगे आपको। ये देख सकते हैं दोस्तों स्पॉट, देखिए स्पॉट पूरा उधर तक पूरा पानी है, देख सकते हैं। अभी आपको दिखाऊंगा मैं। देख सकते हैं दोस्तों, एक नग लगा है दोस्तों, देख सकते हैं शानदार जवारी पीस है। जवारी तकरीबन 2-2.5 किलो लगेगा शायद। देख सकते हैं दोस्तों, पन्ना देख सकते हैं दोस्तों इसका। ये देख सकते हैं दोस्तों, पीस लगा, अच्छा लगा है। थैंक यू दोस्तों। ये स्पॉट भी अच्छा है दोस्तों, अभी देखेंगे कुछ होता है क्या। दिखा हुआ है स्पॉट, दिखाओ, शानदार नज़ारा है दोस्तों। अभी लेट करके आए थे हम, तो इतना ही लगाया हमारे को। आगे कुछ लगा तो आपको अपडेट करते रहेंगे। थैंक यू।